छोटा राउंड यहाँ तक रहता है, वाइट टेम्पल है ना। जिस बोट में हम बैठे हैं इसमें इसका 320 रुपये किराया है, और एक बड़ी बोट होती है उसका कितना 420। राइड छोटा बड़ा होता है, बोट सेम रहता है। अच्छा, बोट सेम होता है, राइड बड़ा होता है। हमने छोटा लिया है 320 वाला, तो इसमें 15-20 मिनट जितना भी घूमेगा, 15-20 मिनट उसमें लंबा राइड रहता है। एक उधर भी उधर वहाँ तक जाता है और ऐसे घूम के जाता है, तो 15 मतलब उसमें ज़रा ज़्यादा टाइम लगता है। बस 420 का वो है, और ये 320 वाला राइड है। आप जब भी आएँ तो पर्ची कटेगी, वहाँ पर आ सकते हैं बिंदास। ठीक है, ये देखो सर दिखाया मतलब आप